हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल राइड विथ अन। तो आज का वीडियो होने वाला है हिमालयन के ऊपर, जो कि है एक प्रॉब्लम। मगर मैं सोच रहा था कैसे हुआ ये। जब भी मैं बाइक चलाता था ना, कुछ इस जगह से आवाज़ आता था, इस जगह से। तो मैं सोच रहा था कि इसमें से या कहाँ से। तो आज मुझे अचानक से एक चीज़ दिख गया, जिसके लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो ये देखो, ये लाइट दिख रहा है, इसका जो पार्ट था ना वो टूट गया है। तो लाइट जला के दिखा देता हूँ। ये देखो, डायरेक्ट लाइट दिख रहा है और इसका जो पार्ट ये वो सब अंदर ही पड़ा है, और इसके कारण काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आता रहता था। तो अभी इसको कैसे ठीक किया जाए, ये एक क्या बोल सकता हूँ। जब आप बाइक चला रहे हो ना, तो ऐसा आवाज़ आपके कान में आता है थोड़ा थोड़ा करके, तो आपको बहुत इरिटेटिंग फील होता है। तो मेरे को भी बहुत होता था। मैं सोच रहा था कि कुछ इस जगह से आवाज़ आ रहा है। कभी कभार बहुत सारा आवाज़ आता था, उसके कारण मैंने इसको मतलब मीटर को इस तरीके से पकड़ के भी चलाया, तब भी आवाज़ आ रहा था। तो आवाज़ आने का कारण मिल गया है, ये अंदर टूटा पड़ा है। ये देखो, ये जो एलईडी का जो लाइट का जो हाउसिंग था वो टूट गया है। तो इसको ठीक करना होगा, नहीं तो चेंज करना होगा, कुछ तो करना होगा। तो चलो अभी इस वीडियो में मैं दिखाता हूँ कैसे इसको ठीक किया जाए। तो ये वीडियो भी मैं फ़ोन से ही शूट कर रहा हूँ। एंड यहाँ पे एक स्क्रू है, ये देख सकते हो। एंड ये दो स्क्रू हैं। एंड इससे ऊपर मेरा ये वाला पार्ट था, तो अभी मैंने खोल दिया है, बिकॉज इसको ठीक करना है, इसीलिए। तो इस स्क्रू को मुझे खोलना है। एक हाथ से कर रहा हूँ ये। एंड इसको पहले नीचे से थोड़ा सा ऐसे खींचना है और धीरे से निकल आएगा। एक चीज़ का ध्यान रखना, यहाँ पे एक रबर रहता है, रबर, ये खो मत देना, नहीं तो दिक्कत हो सकता है। तो ये रहा वो असेंबली। ये तो मुझे लगता है कि ये दो स्क्रू खोलने से ये पूरा असेंबली बाहर आ जाएगा। तो एक काम करता हूँ, पूरा लाइट को ही बाहर निकाल लेता हूँ, उससे क्या होगा, थोड़ा इजी हो जाएगा। ये देखो, ये खुल गया है। और अभी ये मेन लाइट का है, ये भी खोलना है। ये खुल गया है, ये देखो आवाज़, एक सेकेंड। तो कुछ ऐसा आवाज़ आ ही रहा था, तो ये देखो कैसे टूट गया है। मैंने ऑलरेडी इसे जोड़ने की कोशिश किया, थोड़ा बहुत तो सही लग रहा था, मगर मुझे लगता है अभी और भी काम बाकी है। तो ये है सोल्डर। तो सोल्डर से मुझे थोड़ा बहुत काम करना है। ये कुछ इस तरीके से, जो जगह ब्रेक हो चुका है ना, उस जगह अगर कुछ ऐसे करने से ये और ब्रेक नहीं होगा।
कुछ इस तरीके से मैंने इसका रिपेयर कर दिया है और ये अभी कुछ नहीं होगा, इतना मेरा तो गारंटी है, बिकॉज़ इसमें कुछ आज होने वाला ही नहीं है और ये काफ़ी अंदर रहता है हेडलाइट के और चांस ही नहीं है ये फिर से खुल जाए। तो काफ़ी अच्छे से कंप्लीट कर दिया है। आप लोग को अगर कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम आता है तो आप लोग भी आसानी से कर सकते हो, नहीं तो आप खुद ये पूरा लाइट का पार्ट को चेंज कर सकते हो। और बेकार में चेंज क्यों करना है, ये कितना प्राइस है मेरे को पता नहीं है। लाइट तो ठीक ठाक काम कर रहा था, बस इसे एक छोटा प्रॉब्लम था, ये टूट गया था और उसके लिए काफ़ी आवाज़ भी हो रहा था। तो अभी इसको सही कर दिया है, तो अभी चलो बाइक में इंस्टॉल करते एंड इसका लुक्स देखते हैं कि बाहर से उतना ये दिख पाता है या नहीं, ये बहुत ज़रूरी है। तो अभी इंस्टॉल करने का टाइम है। ये 2 स्क्रू है, तो आप देख सकते हो लुक्स कुछ इस तरीके से आ रहा है, किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये टूटा हुआ था, राइट। इस तरीके से हो गया है तो बेकार में खर्चा करने का क्या फ़ायदा। तो चलो अभी इसे लगाना काफ़ी इजी है। फाइनली देख सकते हो पहले जैसा था वैसा कर दिया है एंड वो रहा लाइट, काफ़ी अच्छे से दिख रहा है। तो यही चाहिए था, बेकार में खर्चा क्यों करना है, राइट। तो फाइनली हो गया है। तो आप लोग को अगर ये वीडियो पसंद आता है तो ज़रूर से लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना एंड नए है तो सब्सक्राइब कर लेना। चलो बाय बाय।